बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपसे एक कॉमन मर्ज़ के मुतल्लिक़ बयान करने जा रहा हूँ। ये मर्ज़ बदलते हुए मौसम में अक्सर हो जाता है। इस मर्ज़ को नज़ला ज़ुकाम और बुखार कहते हैं। इस मर्ज़ के होने की वजूहात, अलामात और इलाज के मुतल्लिक़ इस वीडियो में मैं तफसील से रोशनी डालूँगा। इसके अलावा नज़ला ज़ुकाम बुखार को दूर करने के लिए देसी फार्मूले भी बयान किए हैं, जिनके इस्तेमाल से आप नज़ला ज़ुकाम, बुखार और खांसी वगैरह से जल्दी छुटकारा हासिल कर लेंगे। इसके अलावा दिमाग की कमज़ोरी और पुरानी सर दर्द ख़त्म करने के लिए एक घरेलू फार्मूला भी बयान किया है। आप इस वीडियो को आखिर तक देखें। इंशाअल्लाह आप नज़ला ज़ुकाम बुखार को ख़त्म करने के फार्मूले बवक्ते ज़रूरत ज़रूर आजमाएंगे और इंशाअल्लाह इनसे आपको फ़ायदा भी होगा। इससे पहले आप मेरी वीडियो को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगी बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो की अपडेट्स आप तक पहुंचती रहे। आजकल मौसम बदल रहा है, गर्मी से सर्दी का आगाज़ हो रहा है। नज़ला और ज़ुकाम दो करीबी तल्लुक़ रखने वाली बीमारियां इस मौसम में आम हैं। ये अमराज मौसम बहार और मौसम ख़ज़ां के शुरू में ज़्यादा वाक़ई होती हैं, इसलिए कि इन दिनों मौसम के लिहाज से कम एहतियात की जाती है। ये मर्ज़ गर्मी से भी हो सकते हैं और सर्दी से भी। अगर नाक और हल्क में सोजिश, बेचैनी, प्यास, सुस्ती और पतली खराशदार रतूबत खारिज हो तो उसकी वजह गर्मी समझिए। सर्दी से होने वाले नज़ला ज़ुकाम में बलगम गाढ़ा और गलीज़ होता है। प्यास और सोजिश नहीं होती। सर और छाती अलबत्ता बोझल मालूम होते हैं। इन दिनों सर्दी में चलने फिरने, तुरश और चिकनी चीज़ें खाने पीने से परहेज़ लाजमी है। इसके अलावा गरम गरम ग़िज़ाएँ खाकर ठंडा पानी वगैरह पीना, कमज़ोर सेहत, ज़ईफ़ी, खुली हवा में सोना वगैरह भी इसका सबब बन जाते हैं। जब भी नज़ला ज़ुकाम का मसला हो तो आराम करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर नज़ला ज़ुकाम गर्मी की वजह से हो तो मदरजा ज़ैल नुस्खा इस्तेमाल करें तो नज़ला ज़ुकाम, बुखार, सर दर्द बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है। इसके लिए अनाब 5 दाने, बही दाना 2 ग्राम, सपिस्तान 7 दाने, तुख़्म काहू 6 ग्राम, ये चीज़ें आपको पंसारी से इजीली मिल सकती हैं। इन चीज़ों को पहले 250 ग्राम पानी में भिगो दें, फिर इसको जोश दें कि पानी आधा रह जाए, फिर छान कर शरबत बनफशा मिलाकर पिएं। इसी तरह कम से कम 3-4 दिन ज़रूर पिएं। अगर सर्दी की वजह से नज़ला ज़ुकाम हो तो मदरजा ज़ैल नुस्खा इस्तेमाल करें। गौज़बान 3 ग्राम, अनाब 7 दाने, उस्तखदूस 2 ग्राम। इनको पानी 1 गिलास में भिगो दें, बाद में आग पर जोश दें और आधा रह जाने पर छान कर इस्तेमाल करें। इसमें हस्बे ज़ायका चीनी या शहद भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस फार्मूले को भी कम से कम 3 दिन ज़रूर इस्तेमाल करें। अगर बार बार नज़ला ज़ुकाम रहने की वजह से आपका दिमाग कमज़ोर हो गया हो और अक्सर सर दर्द रहती हो और दिमागी काम करने के दौरान आप जल्दी थक जाते हों तो मदरजा ज़ैल नुस्खा इस्तेमाल करके इस मर्ज़ से मुस्तकिल छुटकारा हासिल करें। इसके लिए आप मगज़ बादाम 11 अदद, खसकास 2 ग्राम, मगज़े हिंद दाना 4 ग्राम, छोटी इलायची 2 ग्राम, इन तमाम चीज़ों को 200 ग्राम दूध में घोट कर छान लें। फिर 6 ग्राम नशास्ते को 30 ग्राम देसी घी में भून कर दवाइयों वाला दूध डाल दें और चीनी मिलाकर नोश करें। इस नुस्खे के इस्तेमाल से दिमाग ताकतवर हो जाएगा, नज़र भी तेज़ हो जाएगी और आपकी याददाश्त बढ़ेगी। अगर आप कोई दिमागी काम करते हों तो आप जल्दी नहीं थकेंगे और पुरानी सर दर्द भी ख़त्म हो जाएगी। ये बड़ा आज़मूदा नुस्खा है। आप इसको ज़रूर इस्तेमाल करें। आप इस वीडियो में बताए गए नुस्खों को अपनी अलामात के मुताबिक इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह नताइज हौसला अफजा निकलेंगे। आप इस वीडियो को लाइक करें और दूसरों से इस वीडियो को शेयर करें। आप मेरी हौसला अफजाई
کریں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔